तो आप एक काम कीजिएगा, ऐसा एक आप मिल जाता है ऑनलाइन में, अमेज़ोन में मिल जाएगा 100-150 रुपये में। इसको एक आप मंगा लीजिए, ठीक है। और एक पावर बैंक का बैटरी ले लीजिए आप, ठीक है। और एक जो आप ओरिजिनल किसी भी नोकिया या सैमसंग जो भी बैटरी है ओरिजिनल लीजिएगा, और इसका जो ये फ्रंट का जो सर्किट रहता है उसको निकाल के लीजिए। तो मैंने ऑलरेडी ये निकाल के ले लिया है, ये नोकिया का ओरिजिनल बैटरी का है, ठीक है। तो इसको मैंने देखिए प्लस माइनस, ठीक है, इसे मैंने इसको बना के रखा है, ठीक है। तो मैं इसका पहले ट्राई भी कर चुका हूँ, तो चलिए इसको देखते हैं कैसे बनाते। तो इसके लिए देखिए आप एक काम कर सकते हैं, इसके लिए वायर तो अच्छा वाला वायर चाहिए। तो इसके लिए आप एक काम कीजिएगा, एक USB केबल जो होता है ओरिजिनल प्रिंटर का मिलता है ये सब का, तो ये सब का एक केबल काट लीजिए, ठीक है। तो मैंने इसमें काट लिया है। तो इसमें आपको 4 वायर मिलेगा, ठीक है। रेड की ये आपका वाइट, ग्रीन, रेड एंड ब्लैक मिलेगा। तो आप ग्रीन को छोड़ दीजिए और ये तीनों वायर को निकाल लीजिए, ठीक है। इसमें से ये देखिए आपका ये आ जाएगा प्लस, ये आ गया माइनस, ये आपका जो NC रहता है वो। तो ये होने से मतलब आपको इजी हो जाता है, मतलब मोबाइल चेक करने के लिए। हर टाइम में हर मॉडल का बैटरी नहीं रहता है हम लोग के पास में, तो ठीक है। तो इसके लिए तो इसको आप देखिए, इसमें जो भी पावर बैंक का आपको बैटरी है तो इसको प्लस माइनस आपको देख के यहाँ पे लगा देना है, बहुत इजी है। तो देखते हैं इसका प्लस कौन सा है, ठीक है। मैंने पहले इसको ट्राई करके रखा हुआ है, ठीक है। ये प्लस है, ये माइनस है, ठीक है। तो इसमें जो बैटरी का प्लस टर्मिनल है, देखिए बहुत मोबाइल में आपको ऐसा भी होता है, जो BL5C जो बैटरी होता है वो आपको आराम से किसी मोबाइल में चल जाता है, ठीक है। तो ये देखिए मेरे पास एक मोबाइल में डेमो के लिए मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसको आप देखिएगा, इसका प्लस और माइनस है उल्टा है, ठीक है। ये मैंने ग्राउंड किया है, यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे माइनस है, ठीक है। तो इसमें आपका जो नोकिया बैटरी होता है, ये देखिए इसका प्लस यहाँ पे है और इसका प्लस यहाँ पे है। तो इसको आप ऐसा करके भी लगा नहीं सकते, तो आपको मोबाइल इससे इसका बैटरी आपके पास नहीं है तो आपको इसको मतलब चेक करने में प्रॉब्लम हो सकता है। मेरा हिसाब से मैं बोल रहा हूँ, जिसको चाहिए वो कर लीजिए और जिसको नहीं चाहिए मत कीजिएगा। मैं जस्ट आइडिया दे रहा हूँ, बनाना तो कोई बड़ा बात नहीं है, तो ठीक है। तो ये इसको मैं ऑन करके भी दिखा देता हूँ आपको। तो ये देखिए ये हो गया। और ये जो सर्किट लगाएंगे आप, ये ओरिजिनल लगाइए, ओरिजिनल बैटरी में जो आता है यही लगाइए, ये जो लोकल होता है उसे मत लगाइए, ठीक है। अभी इसको देखते हैं इसका मतलब वोल्टेज आया कि नहीं, ठीक है। तो चेक करते हैं। हाँ देखिए इसमें मतलब ये जो आपका एलिगेटर जो क्लिप होता है, चिमटा होता है, वो आप 3 लगा लीजिएगा, रेड 1 और 2 ब्लैक लगा लीजिए। ऐसे आपको इजी होगा इसको मतलब क्लिप करने के लिए। तो मैंने ऑर्डर किया हुआ है, अमेज़न में आ रहा है, तो उसको आने से मैं यहाँ पे लगा दूँगा, ठीक है। तो उसके बाद में इसका मोबाइल भी ऑन हो गया। तो इसमें टास्क का प्रॉब्लम है, ठीक है। तो अभी इसमें एक प्रॉब्लम है, इसको चार्ज कैसे करना है, ठीक है। तो चार्ज करने के लिए जो मॉड्यूल आपको दिखाया था पहले उसको लगा देते हैं, इसको डिस्कनेक्ट कर देते हैं। तो चलिए मैंने एक इसका जो मतलब DVD का जो कवर होता है CD, तो उसको मैंने एक ले लिया, इसके अंदर में इसका बैटरी को डाल दिया मैंने, ठीक है। तो
क्योंकि बैटरी भी इसमें रहना है और उसका जो चार्जिंग सर्किट है इसको भी बिठाना है इसमें। तो चलिए इसको अभी तो इसको मैंने यहाँ में डाल दिया है। तो डालने के बाद में इसको पहले खोल के रखते हैं। तो अभी इसका वायरिंग कर लेते हैं। तो चलिए पहले इसको यहाँ पे एक होल कर देते हैं, ठीक है, इसका वायर जाने के लिए। ठीक है, ये वायर भी जाएगा और बैटरी का चार्जिंग के लिए जो बनाया हुआ है वो भी जाएगा। ठीक है, तो इसको सोल्डर कर लेते हैं। इधर में लगा देते हैं। तो उसको फेविक्विक का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, फेविक्विक लगा दिया, इसको यहाँ पे बिठा देते हैं। तो ये बैठ गया है। तो अभी इसको अब मैं इसको अभी चार्जिंग पे लगा के देखते हैं। ठीक है, ठीक है, ये रेड कलर ब्लिंक हो रहा है। ये जब फुल हो जाएगा तब ये ब्लू कलर ब्लिंक करेगा। ठीक है, तो गाइस वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा। और मैं मेरे मोबाइल में मोबाइल फ्लैशिंग, FRP ये सब मैं वीडियो देता ही रहता हूँ और कभी कभी मैं ऐसा भी वीडियो बना के देता हूँ।